छोटी मगर बहुत काम की बातें। जो लोग ज़्यादा ऊंची आवाज़ में बोलते हैं, गुस्सा करते हैं, उन पर राहु का बुरा प्रभाव पड़ता है। जो लोग दूसरों की चुगली करते हैं, उनका केतु खराब होता है, तरक्की रुक जाती है। चलते चलते जूते चप्पल से ज़्यादा आवाज़ आती है, ग्रह खराब होता है, माँ लक्ष्मी चली जाती है। जो लोग मंदिर से लौटते समय घंटी बजाते हैं, उनकी मनोकामना पूरी नहीं होती है। सोने से पहले अपनी रसोई घर में एक भी जूठा बर्तन ना छोड़ें। बंद गैस के चूल्हे के ऊपर किसी भी तरह का बर्तन ना रखें। अपने बालों को बांधकर ही सोएं। बाल खोलकर सोना शुभ नहीं रहता। सोने से पहले और उठने के तुरंत बाद गलती से भी शीशा ना देखें। नहाते समय एक पैर से दूसरे पैर को रगड़ने से घोर गरीबी आती है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो पर कमेंट करें। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें।